नमस्कार, मैं हूँ कानता, राजस्थानी रसोई में आप सभी का स्वागत है, आज हम बनाएंगे गुलकंद की मिठाई, इस मिठाई को बनाने की रिक्वाइर्मेंट की है, मेरी बेस्ट फ्रेंट पिंकी जोशी ने, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सब्सक्राइब कीजिए राजस्थानी रसोई चैनल को और बेल आइकन को दबाईए, न्यू रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए गुलकंद की इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहां एक कटोरी गुलकंद लिया है, दो चमश दूद की फ्रेश मलाई, दो चमश कंडेंस मिल्क, ड्रैफ्रूट्स को मैंने मिक्से में ग्रैंड कर लिया है, काजू, बादाम और पिष्टा, दो चमश नारिल का पाउड पर लिया है, कलरफुल बोल्स, सिल्वर बोल्स, फूटी-फूटी, ड्रैट, फूट कलर और दो चोकलेट, मिल्क की बार, सबसे पहले मैंने यहां एक पेन लिया है, इसमें हम गुलकंद डाल देंगे, कंडेंस मिल्क डाल देंगे, दूद की मलाई डाल देंगे, हमने जो ली थी उसके भी टुकड़े करके स्केलर डाल देंगे थोड़ा सा इसमें रेट फूड कलर डाल देंगे अब चलिए चलते हैं गेस की तरफ यहां हमें मेडियम फ्लेम पर सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करते वे चलाना है यह देखी चोकलेट की टुकड़ेस में मेल्ट हो रहे हैं यह देखी चोकलेट मेल्ट हो चुकी है अब इसमें हम ड्रै फूट्स का पाउडर डालेंगे जो हमने पहले से ग्रैंड करके रखावा था अच्छे से इसको मिला देंगे तो देखे इसको हमने लगातार चलाते भी पकाया है अब हम गेस की फ्लेम को उफ कर देंगे क्योंकि ये ठंडा होने के बाद थोड़ा सा ओर गाडा होएगा इस कंसिटेंसी पर हमें गेस की फ्लेम को उफ कर देना है और इसको हम ठंडा होने देंगे तो देखे, मीश्रंट रंड़ा हुचुका है और इसकी कंसिटेंसी देख रहे हैं, थोड़ा गड़ा भी हुआ है अब इसमें हम फूर्टी फूर्टी डाल देंगे सिल्वर बोल्स डाल देंगे और साथ ही कलरफुल बोल्स भी डाल देंगे और इनको mix करदेंगे ये देखे कितना सुंदर color आया है इसका अच्छे से mix करदेंगे इनको तो देखिए हमने यहाँ cutouri ली है इसके अंदर हम यह mushroom डाल देंगे इस तरह हमने सभी cutouri मेशग डाल दिया है अब सभी cutouri को हम इसदर से tape करदेंगे ताकि ये मिश्रन हमारा अच्छे से कटोरियों में सेट हो जाए और अब हम फ्रूटी-फ्रूटी से इनकी गार्निशिंग करेंगे अब इन कटोरियों को हम ठंडा होने के लिए फ्रीज में रख देंगे तो देखे गुलकन की इस मिठाई को हमने फ्रीज में रखके ठंडा कर लिया है अब ठंडी ठंडी मिठाई को हम सर्व करेंगे तो इस तरह ये गुलकन की मिठाई आप भी बनाईए अपनी फेमेली को खिलाईए, आप खाईए और अपने नवह हम से शेर कीजिए